मॉर्निंग चर्च फैमिली, वी वेलकम यू टू आवर ऑनलाइन सर्विस। मैं हूँ कैथरीन और मैं हूँ अस्मिता। पिछले संडे पास्टर जोशुआ ने डेंजर्स ऑफ अनग्रेटफुलनेस पर सिखाया। उन्होंने ये बताया कि कैसे धन्यवादी हृदय नहीं होने के कारण हम अपने जीवन में ब्लेसिंग्स और अपॉर्चुनिटीज को खो देते हैं। यू नो कैथरीन, मैंने एक बार एक डॉक्टर को ये कहते हुए सुना कि डायबिटीज बहुत सारी बीमारियों की जड़ है। उसके कारण लोगों को बीपी होता है, उनके ऑर्गन्स खराब होते हैं और कई सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स के द्वारों ने गुजरना पड़ता है। सिमिलरली स्पिरिचुअली अनग्रेटफुलनेस भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स की जड़ है। उसके कारण हम बहुत सारे प्रॉब्लम्स को अपने जीवन में ले आते हैं। आज पास्टर जोशुआ डेविड हमें इसी बात की गहराई में सिखाने जा रहे हैं, लेकिन वचन में जाने से पहले आइए हम आराधना करें। Shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before Him with joyful songs. Know that the Lord is God. It is He who made us, and we are His. We are His people, the sheep of His pasture. Enter His gates with thanksgiving and His courts with praise. Give thanks to Him and praise His name. For the Lord is good, and His love endures forever. His faithfulness continues through all generations. Hallelujah. Amen. The psalmist said in Psalm 100, and this is what he said, enter His gates with thanksgiving and His courts with praise. Hallelujah. Good morning. आप सबको यीशु मसीह के नाम में स्वागत करते हैं। Come today with a heart full of thanksgiving. Amen. Because this is what is the will of the Lord. Because He is a good God, and His love and His mercy endures forever. Hallelujah. So if you're ready to join us in this celebration as we thank God that God makes us glad. Our joy comes from the Spirit of God. Our joy comes from Jesus. Hallelujah. And that's why we are here all worshiping together. Amen. Come on, let us all just worship God. We can clap our hands. We can dance. This is your time. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for He has made me glad. One more time. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for He has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for He has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for He has made me glad. उसके फाटकों में प्रवेश करूंगा धन्यवाद के साथ, उसके आंगनों में स्तुति करूंगा। मैं कहूंगा ये दिन यहोवा ने बनाया, मैं खुश हुआ ने आनंद किया, मुझे आनंद किया, मैं खुश हुआ ने आनंद किया, आनंद किया, मुझे आनंद किया, मैं खुश हुआ ने what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, heaven and earth adore Him. What a mighty God we serve. What a mighty God we love. What a mighty God we love. We love You, Jesus. What a mighty God we love. The angels bow before Him, heaven and earth adore Him. What a mighty God we love. Let's celebrate.
the victory that Jesus has given us. Hallelujah. Celebrate. Come on and celebrate. Celebrate the victory of the Lord. Celebrate.
ताली बजाकर उसकी आराधना करेंगे। थैंक यू जीसस। ओ प्रभु जी तेरा धन्यवाद। हालेलुया। यू नो एंड इट्स अ ब्यूटीफुल थिंग दैट यू एंड आई नो जीसस एज आवर लॉर्ड एंड सेवियर, कि परमेश्वर ने हमें चुना। हालेलुया। यू नो हमने हाल ही में वचन से सीखा कि किस तरह से परमेश्वर ने यीशु मसीह को भेजा ताकि आप और मैं छूट ना जाए कहीं। हालेलुया। He didn't just come for the Jews, but he came for you and me. Hallelujah. We never knew God, but he knew us. Hallelujah. And that's why we call him Yahweh, the God who is above all. Thank you, Jesus. A God who is faithful. He's faithful through all generations. Hallelujah. So no matter who you are today, I want to tell you that our God is for you. He's not against you. And so let us lift up our eyes to the one who reigns on high, the Ancient of Days. Yet he is with you right now, wherever you are. Call you.
faithful. You were faithful to Abraham. You were faithful to Moses. You were faithful to David. And you're faithful to us today. You show your faithfulness to all generations. We open our eyes and see your beauty and your majesty. You were faithful. You were faithful to Abraham. You were faithful to Moses. You were faithful to David. And you're faithful to us today. You've shown your faithfulness to all generations. We open our eyes and see your beauty and your majesty. We worship Yahweh. Lift up the name of God. Yahweh. We worship Yahweh. Yahweh. आदर तुझे मिले प्रभु, सारी महिमा सारा आदर तुझे गहराई से मन की सच्चाई से दिल की गहराई से मन की सच्चाई से यीशु तुझे चाहूं हरदम यीशु तुझे प्यार करूं हर पल यीशु तुझे चाहूं हरदम यीशु तुझे प्यार करूं हर पल दिल की गहराई से मन की सच्चाई से दिल की गहराई से मन की सच्चाई से यीशु तुझे चाहूं हरदम
यीशु तुझे प्यार करूं हर पल, यीशु तुझे चाहूं हर दम, यीशु तुझे प्यार करूं। तेरे चरणों में इत्र के समान हुंडे लूंगा मैं, तेरे चरणों में इत्र के समान हुंडे लूंगा मैं, ताकू तुझी को मैं हर पल तेरे वचन से बढ़ूंगा मैं, यीशु तुझे चाहूं हरदम, यीशु तुझे प्यार करूं हर पल। Yeah.
योहन्ना रचित सुसमाचार उसका 6 अध्याय उसके 9वें पद में कुछ इस प्रकार लिखा है, यहाँ एक लड़का है जिसके पास जव की 5 रोटी और 2 मछलियाँ हैं, परंतु इतने लोगों के लिए वे क्या है। ये बात चेले यीशु मसीह से कह रहे हैं कि इन 5 रोटियों और 2 मछलियों से 5,000 लोगों को खाना कैसे खिलाया जा सकता है। यही विचार कई बार आपको और मुझे भी परेशान करता है कि इस छोटी सी ऑफरिंग से, इस छोटी सी ढेकी से कैसे हम परमेश्वर के राज्य में कुछ परिवर्तन ला सकते हैं। पर मैं आज की सुबह आपको बताना चाहती हूँ, ये इम्पॉर्टेंट नहीं है कि आप कितना देते हैं, ये इम्पॉर्टेंट है कि आप किसको देते हैं। जब हम अपनी छोटी सी ऑफरिंग भी परमेश्वर के हाथों में लेके आते हैं तो परमेश्वर उसको बढ़ाने की कुव्वत रखते हैं। परमेश्वर उस छोटी सी भेंट से ना केवल आपको और आपके परिवार को ब्लेस कर सकते हैं, वरन एक बड़ी भीड़ को ब्लेस कर सकते हैं। उस बच्चे की तरह आज अपने मन को खोलिए और स्क्रीन पर दिए हुए डिटेल्स पे अपने छोटी सी ऑफरिंग को, अपनी ढेकी को, जो भी परमेश्वर आपके मन में डालता है बोइए, और परमेश्वर आपके बोने को ब्लेस करेगा। ना केवल आपको, आपके परिवार को, पर बहुतायत से बहुत से लोगों को आपके कारण आशीष मिलने पाएगी। परमेश्वर आप सबको बहुतायत से आशीष दे। प्रेज द लॉर्ड।
Greetings in the matchless name of our Lord and Savior Jesus Christ. मेरी आशा है कि इन दिनों में आप प्रभु के संगति में बढ़ते चले जा रहे हो और नियमित रूप से परमेश्वर की संगति में परमेश्वर के वचन का मनन करना, प्रार्थना करना और धन्यवादी बने रहना आपका लाइफस्टाइल बनता चला जा रहा है। मेरी आशा है कि पिछले हफ्ते के संदेश से आपने ज़रूर आशीष पाई। मेरे प्यारे परमेश्वर के वचन में पिछले वीक हमने ये देखा था, व्हाट आर द डेंजर्स ऑफ नॉट बीइंग थैंकफुल अनटू गॉड। ऐसे कौन से धोखे हैं जब हम धन्यवादी नहीं रहते हैं तो हम अपने जीवन को उन धोखों के लिए खोल देते हैं। हमने देखा था कि कैसे इस बाइबल में हम
उत्पत्ति इसके 16 अध्याय में स्टोरी को पढ़ते हैं, जहां सारा और हागिरा के रिलेशनशिप के बारे में हम देखते हैं, और हाजिरा अपने लाइफ में उन लॉस को उठाती है बिकॉज शी हैज एन अनग्रेटफुल एटीट्यूड। हमने फिर देखा आगे चल के वचन में कि कैसे इश्माएल अनग्रेटफुल एटीट्यूड के कारण अपने उस इनहेरिटेंस को खो बैठता है जिसके लिए शायद वो अब्राहम की संतान बनकर जन्मा था। आगे जब हम परमेश्वर के वचन में देखते चले जाते हैं, केवल ये दो ही नहीं, बट वी सी मेनी अदर पीपल इन द बाइबल जो अपने जीवन में स्पिरिचुअल प्रॉब्लम्स को एनकाउंटर करते हैं। जब न्यू टेस्टमेंट में हमने देखा प्रोडिगल सन का जो बड़ा भाई था, बाइबल हमें उसके बारे में बताती है लूका 15 अध्याय में कि वो अपने बाप के घर में आने से वंचित होने लगा, और किसने उसको रोक दिया? उसके अनग्रेटफुल एटीट्यूड ने उसको उन आशीषों को एंजॉय करने से रोक दिया, वो खुद ही बाहर रुक गया। फिर हमने आगे परमेश्वर के वचन में देखा कि कैसे अनग्रेटफुल लोग जो होते हैं, अनग्रेटफुल लोग हमेशा दूसरों को देखते हुए अपने जीवन को जीते हैं, वे कभी अपने जीवन की इन्वेंट्री नहीं लेते। दे नेवर काउंट देयर ब्लेसिंग्स कि परमेश्वर ने उनके जीवन में कितने असंख्य उपकार किए हैं। लिसन माय फ्रेंड, कई बार हम अपने जीवन की तुलना दूसरों के जीवन के साथ करते हैं। हम देखते रहते उनके पास क्या है, वो कैसे जीवन को जी रहे, वो क्या पहन रहे ओढ़ रहे, वो किस घर में रहते हैं, और जब हम अपने आप को देखते हैं कि हमारे पास वो नहीं जो उनके पास है, वी बिगिन टू फील अनग्रेटफुल फॉर द थिंग्स दैट वी ऑलरेडी पजेस। और होता क्या है, हमारे पास क्या नहीं है उस बात को लेकर हम ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, बल्कि जो चीज़ें हमारे पास है उसको लेकर हम रिजॉइस नहीं करते। एक बार मैं अहमदाबाद से गाड़ी ड्राइव करते आ रहा था और मैंने ट्रक के पीछे एक बड़ी खूबसूरत बात लिखी हुई पाई। उस ट्रक के पीछे मैं ऐसा लिखा था, लोग अपने प्रॉब्लम से परेशान नहीं है परंतु वो दूसरों के आशीषों से परेशान है। एंड आई रियली बिगिन टू थिंक अबाउट कि कैसे लोग दूसरों के पास क्या है उस बात को लेकर परेशान होते रहते हैं और उनके जीवन का सुकून खोते रहते हैं। जब मैं बाइबल में पढ़ने लगा कि ग्रेटफुलनेस, एक ग्रैटिट्यूड एक ऐसा एटीट्यूड है जो मनुष्य के जीवन में उसको पेन से बचाता है, उसको सौरव से बचाता। और पिछले वीक मैंने यूसुफ की कहानी आपको बताई, आज उसी वचन को हम आगे और लिए चलेंगे और थोड़ा बारकाई में परमेश्वर के वचनों को देखेंगे। यू नो समथिंग ब्यूटीफुल अबाउट जोसेफ इज, यूसुफ अपने भाइयों के द्वारा बिट्रे किया गया, हमेशा दुख और तकलीफ का सामना करता रहा। यूसुफ के दिन अच्छे नहीं थे, वो कठिनाई से होता हुआ गुजरा, लेकिन बाइबल कहती है तो भी परमेश्वर उसके साथ था, चाहे वो सूखे कुएं में था या फिर वो बंदीगृह में था, लेकिन परमेश्वर उसके साथ था। और वो जहां भी था, वो चाहे जेल में डाल दिया गया वहां भी प्रमोट हुआ, फिर चाहे वो गुलामी में डाल दिया गया वहां भी प्रमोट हुआ, पोतीफर के घर में प्रमोट हुआ, आखिर राजा ने उसको प्रमोट किया और वो उस देश का, जिस देश में वो गुलाम करके बेचा गया था, उसी देश का प्रधानमंत्री बन के उस देश को रूलर, रूल करने वाला रूलर बन गया। मैं सोचने लगा ये कैसे होता है कि एक व्यक्ति धूरी से उठकर एक अधिकारी बन जाता है। ये होता है ग्रेटफुल एटीट्यूड के द्वारा। जोसेफ अपने लाइफ में जिस हालात में था परमेश्वर के प्रति धन्यवादी बना रहा। एज अ रिजल्ट हम देखते हैं जोसेफ के जीवन में क्या हुआ। जब उसके दो बच्चे पैदा हुए, ही नेम्स देम ब्यूटीफुली, उसने मनस्से अपने बेटे का नाम ये कहकर रखा कि मेरे बेटे का नाम मनस्से ये कहकर होगा कि परमेश्वर ने मेरे पिता के घराने का दुख मुझे भुला दिया है। और दूसरे बेटे का नाम उसने इफ्राइम ये कहकर रखा कि परमेश्वर ने मुझे इस देश में उन्नति दी है। आई रियली बिगिन टू अंडरस्टैंड कि वो अपने जीवन में परेशानी पर फोकस नहीं है, परमेश्वर ने मेरे जीवन में क्या किया उस पर फोकस्ड है। माय फ्रेंड, जो भी व्यक्ति जिसकी नजरें परमेश्वर के मूवमेंट्स पर बनी रहती है, वो अपने हालातों में उभर कर बाहर आता है, वो अपने परेशानियों से उभर कर बाहर आता है। आज मैं आपके व्यक्तिगत प्रॉब्लम्स को नहीं जानता, परंतु एक बात आपको बताना चाहता है, यदि आपकी नजरें आपके प्रॉब्लम्स पर लगी रहेंगी, आप कभी भी उससे उभर नहीं पाएंगे। यदि आपको अपने प्रॉब्लम से बाहर निकल के आना है, तो अपनी नजरें अपने प्रॉब्लम पे से हटाओ, अपने एटीट्यूड को चेंज करो। स्टॉप हैविंग अ पिटी पार्टी, स्टॉप हैविंग एन एटीट्यूड जो आपको नकारात्मक महसूस कराता है और हमेशा आपको अकेलेपन में लेकर चले जाता, डिप्रेशन में लेकर चले जाता, बल्कि अपने जीवन में उन उपकारों को स्मरण करो जो परमेश्वर ने आपके जीवन में किए हैं, और उपकारों को देखने के द्वारा एक विक्टोरियस जीवन, एक फेथ का जीवन में पदार्पण कर दो। जब मैं परमेश्वर के वचन में देखता हूं कि कैसे एटीट्यूड ऑफ ग्रैटिट्यूड इज साइन ऑफ मैच्योरिटी एज अ बिलीवर ऑफ जीसस क्राइस्ट, मेरा ये मानना है कि जो व्यक्ति परमेश्वर के वचन में परिपक्व होने लगता है, वन ऑफ द वे यू नो दैट यू आर मैच्योरिंग इन द वर्ड ऑफ गॉड, वो ये है जब आप ग्रैटिट्यूड में बने रहते हैं।
जब कठिन परिस्थिति जीवन में आए तब भी धन्यवादी बने रहते, जब तकलीफ जीवन में आए तब भी धन्यवादी बने रहते। ये कैसे पॉसिबल होता? ये तब पॉसिबल होता जब आपका ध्यान परमेश्वर पर और परमेश्वर के प्रॉमिसेस पर लगा रहता। आगे परमेश्वर के वचन में देखते समय में मुझे और बहुत सारी बातें ग्रैटिट्यूड से रिलेटेड दिखाई देने लगी। वन थिंग आई बिगिन टू रियली अंडरस्टैंड, ग्रैटिट्यूड इज द रूट टू कल्टिवेट अ हार्ट दैट नोज हाउ टू फॉरगिव पीपल। ध्यान से सुनना, धन्यवादी हृदय, ये धन्यवाद का हृदय फाउंडेशन है एक हार्ट के लिए जो फॉरगिविंग हार्ट है। जो धन्यवादी नहीं होता वो क्षमा नहीं कर पाता। जब हम बाइबल में पढ़ते मत्ती रचित सुसमाचार इसके 18 अध्याय को 21 वचन से लेकर 35 वचन तक एक बहुत ही बेहतरीन कॉन्वर्सेशन यीशु मसीह और चेलों के बीच में हो रहा है। आइए इस कॉन्वर्सेशन को सुनते हैं कि परमेश्वर के वचन में इस कॉन्वर्सेशन के बारे में क्या लिखा है। मत्ती रचित सुसमाचार 18 अध्याय 21 पद से लेकर 35 वचन तक। तब पत्रस ने पास आकर उससे कहा, हे प्रभु, यदि मेरा भाई अपराध करता रहे तो मैं कितने बार उसे क्षमा करूं? क्या 7 बार करूं? यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे यह नहीं कहता कि 7 बार, वरन 7 बार के 70 बार। इसलिए स्वर्ग का राज्य उस राजा के समान है जिसने अपने दासों से लेखा लेना चाहा। जब वह लेखा लेने लगा तो एक जन उसके सामने लाया गया जो 10,000 तोड़े धरता था। जबकि चुकाने को उसके पास कुछ न था तो उसने स्वामी से कहा कि यह और इसकी पत्नी और लड़के वाले और सब कुछ जो कुछ इसका है उसे बेचा जाए और वह कर्ज चुका दिया जाए। इस पर उस दास ने गिरकर उससे प्रणाम किया और कहा, हे स्वामी, धीरज धर कि सब कुछ मैं भर दूंगा। तब उस दास के स्वामी ने तरस खाकर उसे छोड़ दिया और उसका धार क्षमा किया। परंतु जब वह दास बाहर निकला तो उसने संगी दासों में से एक उसको मिला जो उससे 100 दिनार धरता था। उसने उसे पकड़कर उसका गला घोटा और कहा, जो कुछ तू धरता है भर दे। इस पर उसका संगी दास गिरकर उससे विनती करने लगा कि धीरज धर, धर मैं सब दूंगा। उसने ना माना परंतु जाकर उसे बंदी गृह में डाल दिया और जब तक कर्ज को भर न दे तब तक वो वहीं रहे ऐसा कह दिया। उसके संगी दास यह जो हुआ यह देखकर बहुत उदास हुए और जाकर अपने स्वामी को पूरा हाल बता दिया। तब उसके स्वामी ने उसको बुलाकर उससे कहा, ऐ दुष्ट दास, तूने जो मुझसे विनती की तो मैंने तो तेरा वह पूरा कर्ज क्षमा किया। सो जैसा कि मैंने तुझ पर दया की वैसे ही क्या तुझे भी अपने संगी दास पर दया करनी नहीं चाहिए था? और उसके स्वामी ने क्रोध में आकर उसे दंड देने वालों के हाथ में सौंप दिया कि जब तक वह उस कर्जा भर न दे तब तक उसके हाथ में रहे। इसी प्रकार यदि तुम में से हरेक जो अपने भाई को मन से क्षमा न करेगा तो मेरा पिता जो स्वर्ग में है तुमसे भी वैसा ही करेगा। आई एम सो ग्रेटफुल फॉर दिस वंडरफुल क्वेश्चन दैट पीटर आस्क्ड। यदि पत्रस ने प्रश्न नहीं पूछा होता तो हमको ये कभी कॉन्वर्सेशन सुनने नहीं मिलता। मेरे प्यारों, सवाल हर एक के जीवन में होते हैं लेकिन सवाल सही जगह पे पूछना आना चाहिए। पत्रस ने प्रभु यीशु मसीह से सवाल पूछा, हे प्रभु, यदि मेरा भाई मेरे विरुद्ध कई बार अपराध करे मैं कितने बार उसे क्षमा करूं? ओ जीसस बिगिन टू एक्सप्लेन हिम द मिस्ट्री ऑफ हैविंग अ हार्ट दैट कंटिन्यूली फॉरगिव्स। यीशु मसीह एक ऐसी भेद की बात पत्रस को सिखा रहा है। पत्रस, एक ऐसा हृदय कैसे कल्टीवेट करना जो लगातार क्षमा करने वाला हो, जो 70 के 70 गुना क्षमा करने वाला हो, जो 7 के 70 गुना क्षमा करने वाला हो, मीनिंग अनलिमिटेड फॉरगिवनेस करने वाला हार्ट कैसे कल्टीवेट करना। आज इस भेद को मैं आपको परमेश्वर के वचन से बताना चाहता हूं। आपने देखा कि जब पत्रस ने यह सवाल पूछा तो प्रभु यीशु मसीह ने पत्रस को जवाब में एक स्टोरी सुनाई, और स्टोरी यह थी कि एक व्यक्ति था, एक राजा था, एक धनाढ्य पुरुष था जिसकी बहुत संपत्ति थी और जिससे बहुत सारे लोगों ने कर्जा लिया था। एक दिन उसने सोचा कि जितनों को मैंने कर्जा दिया है उनका मैं हिसाब करूं, और ऐसे समय में उसने अपने एक कर्मचारी को बुलाया और कहा, जितनों का मैंने कर्जा दिया है उनसे हिसाब लिया जाए। तब एक व्यक्ति उसके सामने आया जिसको उसने, जब मैं पैशन बाइबल पढ़ता हूं वहां लिखा है $1 बिलियन का कर्जा दिया।
इन अदर वर्ड्स बहुत बड़ा कर्जा दिया, और उसको जब इतना बड़ा कर्जा दिया तब उससे कहा कि ये मेरा पैसा वापस दे। बाइबल कहती है कि वो व्यक्ति जिस पर कर्जा था वो उसके घुटनों पर गिरा, गिड़गिड़ाने लगा, उससे निवेदन करने लगा और ये कहने लगा कि मुझ पर दया कर, मुझे थोड़ी और मोहलत दे दे, थोड़ा और समय दे दे, मैं तेरा पाई पाई चुका दूंगा। और वो उससे मिन्नत करने लगा। उसकी बिनती पर दया खाकर इस मालिक ने उसके तमाम कर्जे को माफ कर दिया। थिंक अबाउट इट, जब इस व्यक्ति ने उससे गिड़गिड़ा कर बिनती की और मोहलत मांगी तो बाइबल कहती है इस मालिक ने उसके पूरे $1 बिलियन के कर्जे को माफ कर दिया। फिर स्टोरी आगे यहीं खत्म नहीं होती, आगे ये कहता है कि ये व्यक्ति वहां से निकलकर खुशी खुशी वापस लौटने लगा, और जब वो वापस जाने लगा रास्ते में उसे वो आदमी मिला जिसने इस व्यक्ति से, जिसका $1 बिलियन का कर्जा माफ हो गया था, उससे $20,000 का कर्जा लिया था। और जब उससे वो $20,000 का कर्जा लेने वाला उसको मिल गया तो इसने क्या किया, उसका जाके गला दबाने लगा, उसे दबोच लिया, उसे पकड़ लिया और उसको पकड़ कर कहने लगा मेरा $20,000 वापस कर, और कहने लगा जब तक तू मेरा पाए पाए वापस नहीं कर देगा इसको जेल में डाल दो, इसे बंदी गृह में डाल दो, और उसको दुख तकलीफ देकर उसको उसको संकट में जकड़ दिया। जब ये बात उसके संगी कार्यकर्ताओं ने देखा उनको ये बात अच्छी नहीं लगी, क्योंकि वे जानते थे इस व्यक्ति का $1 बिलियन का कर्जा माफ हुआ, लेकिन इसने जैसी दया इसके जीवन पर हुई वैसी दया इसने अपने नीचे वालों पर नहीं दिखाई। एक छोटा सा कर्जा था, $20,000 का कर्जा था, कहां $1 बिलियन और कहां $20,000, लेकिन उसने उसको क्षमा नहीं किया। जब ये बात उसके दिमाग में आने लगी, ये लोगों ने क्या किया, ये जाकर वापस उस राजा को बता दिया, उस धनाढ्य पुरुष को बता दिया जिसने $1 बिलियन को माफ किया था। तब बाइबल कहती है वो जिसने $1 बिलियन माफ किया था वो क्रोध में बौखला गया, उसने इस व्यक्ति को वापस बुलाया, इसको पकड़वाया और उसके कर्जे को जिसको उसने माफ कर दिया था उसको रिवर्स कर दिया, और ये कहा अब जब तक ये पाई पाई न चुकता कर दे इसे और इसके घराने को टॉर्मेंटर्स के हाथ में दे दो, और वो उनको तब तक सताए, उनको जेल में डाल दो, उनको तब तक सताओ जब तक वो सब कुछ वापस ना कर दे। माय फ्रेंड, यीशु मसीह ने एक बात कही लास्ट में, उसने कहा यदि तुम अपने कसूरवारों को माफ नहीं करोगे तो स्वर्गीय पिता जिसने तुम्हारे गुनाह क्षमा किए वो भी तुम्हारे साथ ऐसा ही करेगा। इट्स वन ऑफ द मोस्ट डेंजरस स्टेटमेंट्स दैट केम आउट ऑफ द माउथ ऑफ आवर मास्टर। बहुत गंभीर वाक्य है जो प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों से कहा, और ये कहा यदि तुम क्षमा नहीं करोगे तो तुम्हारे भी अपराध क्षमा नहीं किए जाएंगे। हम अक्सर अपने लाइफ में देखते हैं और हम ये सोचते हैं हमारी एक लिमिटेशन है क्षमा करने की, और हम अक्सर अपने आप को देखकर ये कहते हैं मैं कितने बार उसको क्षमा करूं, मैं कितने बार ये करूं, मैं कितने बार वो करूं। लिसन, इट इज नॉट अबाउट कि वो हमसे आके माफी मांगे तो हम उसको क्षमा कर दे, या हम अपने लिमिटेशन को या अपनी क्षमता को देखकर उसको क्षमा कर दे। ये स्टोरी हमें ये बात बताती है कि जो व्यक्ति जिसके $1 बिलियन क्षमा हो गए थे वो दूसरे के $20,000 क्षमा नहीं कर पाया। क्यों नहीं कर पाया? क्योंकि he was not grateful for what has been done to him. यदि वो धन्यवादी होता, यदि वो उपकार करने वाला होता, यदि वो धन्यवादी होता परमेश्वर के प्रति या उस मालिक के प्रति जिसने इतना बड़ा कर्जा माफ कर दिया, उसका हृदय आनंद से भरा होता और वो धन्यवादी हृदय का होता, तो धन्यवादी हृदय का होने के कारण वो अपने से नीचे वालों के कर्जे आसानी से माफ कर देता। Do you know my friends? बिटर हार्ट उसका होता है जो ग्रेटफुल नहीं होता है। जो धन्यवादी होता है वो बड़े आसानी से क्षमा कर पाता है। क्यों? क्योंकि वो इस व्यक्ति ने उसके साथ क्या किया उसको नहीं देखता, फलाने व्यक्ति ने मेरे को क्या बोला वो नहीं देखता, उसने मेरे को क्या बोला ये नहीं देखता, मेरे भाई ने मुझे क्या बोला वो नहीं सोचता, मेरे पड़ोसी ने मुझे क्या बोला ये नहीं सोचता, मेरे एम्प्लॉयर ने मुझे क्या बोला ये नहीं सोचता, परंतु वो क्या देखता रहता मालूम, मेरे परमेश्वर ने मेरे साथ क्या किया। इन अदर वर्ड्स, परमेश्वर क्योंकि तू मेरे जीवन पर भला है इसलिए मैं दूसरों के जीवन पर भला हूं, क्योंकि परमेश्वर तूने मेरे गुनाह माफ किए इसलिए मैं उनके गुनाह माफ करूंगा जिन्होंने मेरे खिलाफ गुनाह किए हैं। मेरे प्यारो, ग्रेटफुल हार्ट आपके जीवन को फोकस रखता है ऑन व्हाट गॉड हैज डन टुवर्ड्स यू। तो जब कभी क्षमा करने की बारी आती आप उस व्यक्ति ने आपके खिलाफ कितना घिनौना अपराध किया ये नहीं देखते, पर आप ये देखते परमेश्वर ने आपके कितने घिनौने अपराधों को क्षमा किया।
So you always looked upon what God has done towards you. और परमेश्वर ने जैसा आपके साथ किया वैसा आप दूसरों के साथ करते हैं. मेरे प्यारों आपको एक बात कहना चाहता हूं, क्षमा परमेश्वर को देखने के द्वारा रिलीज की जाती है, परमेश्वर को इमिटेट करने के द्वारा रिलीज की जाती है, परमेश्वर की भलाई को स्मरण करने के द्वारा रिलीज की जाती है. यू नो वी बिकम कंपैशनेट टूवर्ड्स पीपल द वे गॉड बिकम कंपैशनेट टूवर्ड्स अस. हम तब तक कंपैशनेट नहीं हो सकते जब तक हम परमेश्वर के उपकारों को स्मरण नहीं करते. यदि हम परमेश्वर के उपकारों को स्मरण नहीं करेंगे तो कभी कंपैशन हमारे जीवन में नहीं आएगा. डू यू रिमेंबर एक दिन प्रभु यीशु मसीह ने एक स्टोरी बताई कि कैसे रास्ते में एक व्यक्ति यरूशलेम से निकला और यरीहो की ओर जाने लगा और रास्ते में डाकू और लुटेरों ने उसे लूट डाला और उसे अधमुआ करके पड़ा हुआ मरा हुआ समझ कर उसे पड़ा हुआ छोड़कर चले गए. और बाइबल कहती है वहां से उसी मार्ग से एक याजक जाने लगा. जब एक याजक जाने लगा उसने उस अधमुए पड़े व्यक्ति को घायल रीति से देखा लेकिन कुछ नहीं किया, वो निकल कर चला गया. पीछे से एक लेवी आया, उसने देखा, उसने भी कुछ नहीं किया, वो चला गया. फिर एक सामरी आया, वो ठहरा, उसने उसको अपनी सवारी पर लिया, अपने साथ एक सराय में लेकर गया, सराय के मालिक को 2 दिनार दिए और उससे कहा इसकी अच्छी देखभाल करना और मैं जब लौट कर आऊंगा इस पर अगर कुछ और भी खर्चा किया तो मैं वो चुकता कर दूंगा. I begin to wonder about this story. What was different in the heart of this Samaritan? As I begin to study, मुझे दिखाई देता वो Samaritan का हार्ट धन्यवादी है. He is grateful. He is a man, he is grateful, therefore he is compassionate. सुनो, जो लोग धन्यवादी नहीं होते अपने हृदय में वो दूसरे पर दया नहीं कर पाते. आप अपने जीवन में जांच कर देखो, क्या आप दूसरे पर दया नहीं कर पा रहे? आप दूसरे पर दया इसलिए नहीं कर पा रहे क्योंकि आपका एक्सपेक्टेशन उनका बिहेवियर चेंज होगा तो मैं दया करूंगा. लेकिन ग्रेटफुल व्यक्ति बिहेवियर चेंज होने के बाद दया रिलीज नहीं करता. एक ग्रेटफुल व्यक्ति, परमेश्वर तू मेरे साथ भला है इसीलिए मैं दूसरों के साथ भला हूं, इस स्टैंडर्ड्स पर जीवन जीता है. मेरे प्यारों परमेश्वर का वचन इफिसियों 5वें अध्याय में कहता है बिलवड चिल्ड्रन इमिटेट गॉड. परमेश्वर के अनुसरण करो, उसके बच्चे होने के नाते, बालक होने के नाते उसका अनुसरण करो. सी परमेश्वर ने हमें एक डेमोंस्ट्रेशन दिया. जब यीशु मसीह सलीब पर था, यीशु मसीह सलीब पर लटकाया हुआ था, उस समय में प्रभु यीशु मसीह ने क्षमा हमको इसलिए नहीं रिलीज की क्योंकि हम अच्छे बन गए थे, पर यीशु मसीह ने क्षमा हमको इसलिए नहीं रिलीज की कि हमने जाकर सॉरी बोला, पर यीशु मसीह ने क्षमा हमको इसलिए रिलीज की क्योंकि यीशु मसीह ये ग्रेटफुल हार्ट वाला व्यक्ति था. बिकॉज जीसस वॉज ग्रेटफुल टू फादर. आपको याद है जब उसने रोटी तोड़ी, धन्यवाद देकर रोटी तोड़ी. Why? Because he was grateful. He could release forgiveness on the cross. मेरे प्यारों आपको बताना चाहता हूं, painful moments have capacity to arrest you. Rejection has capacity to arrest you. वो लोगों के तरफ से मिलने वाला धोखा, उसमें कैपेसिटी है आपको बंधन में बांध के रखने के लिए, लेकिन ग्रेटफुल हार्ट उन बंधनों से आपको छुड़ाता है. धन्यवाद का आत्मा आपको रिलीज करता है. यदि आपका स्पिरिट बिटरनेस का शिकार हो रहा है, आज चाहिए अपने फोकस को बदले, परमेश्वर की भलाइयों पर अपने फोकस को डालें एंड बी रिलीज्ड फ्रॉम दैट प्रेशर. जब मैं परमेश्वर के वचन में पढ़ता हूं, इट्स अ ब्यूटिफुल स्टोरी. जब एक व्यक्ति अपने जीवन में हुए उपकारों को भूल जाता है, वो दूसरे पर उपकार रिलीज नहीं कर पाता, वो दूसरे पर दया नहीं दिखा पाता. यीशु मसीह पतरस से क्या कह रहे थे, पतरस, एज लॉन्ग एज यू रिमेंबर हाउ मच यू हैव बीन लव्ड यू विल बी एबल टू रिलीज फॉरगिवनेस फॉर अदर्स. पतरस, अगर तुझे याद रहेगा कि तेरे गुनाह कैसे क्षमा हो गए तो दूसरों के गुनाह क्षमा कर पाएगा. पतरस, यदि तुझे स्मरण रहेगा कि कैसे परमेश्वर ने तुझ पर दया की, oh, you will be able to release forgiveness. You know, when I look into the Bible, John chapter 20, incredible chapter. यीशु मुर्दों में से जी उठा, पहली बार चेलों को दर्शन दे रहा, चेलों को पवित्र आत्मा ले लो करके फूंक दिया उनके ऊपर पवित्र आत्मा. एंड देन जीसस डिक्लेयर समथिंग टू पीटर. यीशु मसीह पतरस से कहता, सारे चेलों से कहता, इनफैक्ट जिनके पाप तुम क्षमा करो उनको क्षमा मिल जाएंगी, जिनके पाप तुम क्षमा ना करो उनको क्षमा नहीं मिलेगी. थिंक अबाउट इट. यीशु मसीह ने पवित्र आत्मा उन पर फूंका और पवित्र आत्मा फूंकने के बाद उनको पहली बात यीशु मसीह ने क्या कही मालूम है? ये कहा जिनके अपराध तुम क्षमा करो
उनको क्षमा मिल जाएगी. दैट मींस जीसस हैड एन एक्सपेक्टेशन कि जब मैं पवित्र आत्मा इनको रिलीज करूंगा, जब इनमें पवित्र आत्मा को समाऊंगा, फर्स्ट फ्रूट दैट विल कम आउट ऑफ दैट चेंज ऑफ हार्ट विल बी फॉरगिवनेस. क्षमा उनके जीवन से पहला फ्रूट परमेश्वर का एक्सपेक्टेशन था. इसलिए यीशु मसीह ने कहा जिनके पाप तुम क्षमा करोगे उन्हें क्षमा मिल जाएंगी. यू फास्ट फॉरवर्ड द स्टोरी, और जब हम स्टोरी को फास्ट फॉरवर्ड करते हुए आते हैं, वी कम टू अ प्लेस जहां पे कई बार क्षमा न करने के कारण प्रॉब्लम्स क्रिएट होते, मध्यस्थी न करने के कारण प्रॉब्लम्स क्रिएट होते. आई वांट टू फास्ट फॉरवर्ड द स्टोरी टू एक्ट्स चैप्टर 5, प्रेरितों के काम की किताब, इसके 5वें अध्याय में हनन्याह और सफीरा की स्टोरी है. सबसे पहली बार हनन्याह और सफीरा अपने जीवन में उस स्थान पर आए हैं जहां पे दे आर इमिटेटिंग व्हाट अदर पीपल आर डूइंग. उन्होंने क्या किया, अपनी जमीन को बेचा, उसमें से कुछ हिस्सा खुद के लिए रख लिया और बाकी का हिस्सा लेकर आकर अपोस्टल्स के फीट पे डाल दिया. नाउ बाहर से देखने पे सब कुछ सही लग रहा है, सब कुछ लग रहा है ओके, इट्स ग्रेट. लोग अपने प्रॉपर्टीज को भेज भेज कर लाकर वो अपोस्टल्स के पैर पे डाल रहे हैं. बट लेट मी टेल यू वन थिंग, आई वांट टू आस्क यू अ क्वेश्चन, क्या खुद की प्रॉपर्टी बेचना गुनाह है? आंसर इज नो. क्या खुद की प्रॉपर्टी को बेचकर उसमें से कुछ पैसे रख लेना गुनाह है? आंसर इज नो. क्या खुद की प्रॉपर्टी में से कुछ पैसे चर्च में लाकर दे देना गुनाह है? आंसर इज नो. लेकिन हनन्याह और सफीरा की स्टोरी को जब आप एक्ट्स चैप्टर 5 में पढ़ते, उन्होंने ये सब किया और जब लाके उन्होंने चेलों के कदमों पर वो पैसे को रख दिया, पतरस का पहला क्वेश्चन था, पीटर आस्क्ड हनन्याह, ये जमीन तूने इतने में ही बेची क्या? एंड ही सेज यस. एंड देन यू फाइंड समथिंग, पीटर ने उससे कहा ये कैसे कि तूने झूठ बोलने के लिए शैतान के साथ एग्रीमेंट किया और शैतान ने तुझे समा लिया है. सैतान हैज टेकन ओवर यू कि तू पवित्र आत्मा से झूठ बोले. ये सुनने के बाद क्या हुआ, बाइबल कहती हनन्याह ड्रॉप डेड राइट देयर. आई वंडर व्हाट कुड हैव बीन डन डिफरेंटली इन दिस स्टोरी, व्हाट कुड हैव बीन डन डिफरेंटली एज अ पास्टर, व्हाट शुड हैव बीन डन डिफरेंटली इन दिस स्टोरी टू हैव अ डिफरेंट रिजल्ट. मैं कई बार वचन को लेकर सोचता हूं मेरे प्यारो, जब मैं आगे देखता हूं स्टोरी में, बाइबल बताती है हनन्याह मर गया. Peter didn't feel it important to inform uski wife Safira ko ki aapka pati mar gaya hai. In fact, church ki youth usi samay is Hananiah ki dead body ko uthate aur jaakar bury kar dete. Thodi der ke baad mein Hananiah ki patni Safira wo church mein aati hai aur usko nahi pata ki uska pati mar gaya. She is a widow. उसको खुद नहीं पता कि वो विडो हो गई है, लेकिन चर्च में सब एल्डर्स को पता है, पीटर को मालूम है, सब किसी को मालूम है. और ऐसे समय में जब वो विडो पहली बार एंट्री कर रही है, तब ऐसे समय में पीटर उसके लिए कंपैशनेट नहीं हो रहा. पर पहला सवाल पीटर उसको पूछता, सफीरा लैंड कितने में सेल किया, कई तरह में सेल किया? एंड शी सेड यस. और बाइबल ये कहती है कि पीटर उसको देखकर ये कहता, सफीरा ये कैसे कि तुम दोनों ने पवित्र आत्मा के खिलाफ झूठ बोलने की साजिश की? And then you find something. उसने कहा, देख, उनके कदम आते हैं जो तेरे पति को गाड़ कर आ रहे, वे तुझे भी ले जाएंगे. And immediately she drops dead. और उसको उठाकर लेकर गए और ले जाकर उसे भी गाड़ दिया गया. चेलों का भय सब पर समा गया. I wonder that story often. अपने व्यक्तिगत जीवन में जब मैं उस स्टोरी को लेकर बैठता हूं, मैं डरता हूं. As a pastoral leader, as an apostle of my church, I get scared reading at that story. और मैं प्रभु के पास हमेशा एक नम्र हृदय को लेकर जाता हूं और प्रभु से कहता हूं, Lord, help me to see and do things in a way that my people will not be destroyed. मेरे प्यारो, जब मैं स्टोरी को गंभीरता पूर्वक से देखता हूं, I think Peter had an option. जो चेंज कर सकता था, इस स्टोरी का रिजल्ट बदल सकता था. ओह, दिस वाज अ ग्लोरियस डेज ऑफ द चर्च. ये पहला डेथ है जो चर्च में हुआ. बट नोबडी प्रेड, नोबडी प्रेड. नाउ यू फाइंड इन दिस चैप्टर समथिंग इंटरेस्टिंग. मैं सोच लगा, पीटर, व्हाई वर यू आस्किंग अबाउट मनी टू देम? जब उन्होंने ऑफरिंग दिया, थैंक यू बोल के रख लेता, ये सिचुएशन नहीं आता. बट पीटर वॉन्टेड टू डिटेक्ट समथिंग. Maybe Peter ke upar mein right revelation aaya about the spirit of greed working in their life. We don't know. Lekin how he processed that judgment. Jab main Peter ke life ko dekhta hoon, you remember ek time Peter ke life pe aaya tha. Jab ek baar Prabhu Yeshu Masih aur Peter ke beech mein ek vartalaap hui. और उस कॉन्वर्सेशन में हमें बड़े भेद की बात दिखाई देती जो जिसका ताल्लुक इस स्टोरी के साथ हो सकता है.
मैथ्यू चैप्टर 16:21 वर्स से आगे जब हम परमेश्वर के वचन में पढ़ते हैं तो प्रभु यीशु मसीह उसके सलीबी मृत्यु के बारे में चेलों को डिस्क्राइब कर रहा, और 22 वर्स में पीटर यीशु मसीह को देखकर यीशु मसीह को डांटने लगा। ही बिगिन टू रिब्यूक जीसस सेइंग नेवर लॉर्ड दिस शैल नेवर हैपन टू यू। यीशु मसीह को देखकर कहने लगा ऐसा तुझे कभी नहीं होगा, और जैसे ही पीटर के मुख से ये शब्द प्रभु यीशु मसीह के लिए निकले नेवर लॉर्ड दिस शैल नेवर हैपन टू यू, जैसे ही ये वाक्य बोला यीशु मसीह ने पीटर को देखकर ये कहा गेट बिहाइंड मी सैटन, यू आर अ स्टम्बलिंग ब्लॉक टू मी, यू डू नॉट हैव इन माइंड द कंसर्न्स ऑफ गॉड। तू मेरे लिए एक ठोकर है, तुझे परमेश्वर की बातें का तेरे मन में कोई कंसर्न नहीं है। I began to wonder how sharply Jesus dealt with Peter there. यीशु मसीह ने पतरस को देखकर ये कहा get behind me Satan. You know why? Because उस समय में यीशु मसीह समझ गया this is not Peter speaking, this is Satan speaking. Think with me. यीशु मसीह ने पतरस को देखा और क्या देखा, अब पतरस पूरी तरह से शैतान के कब्जे में है और पतरस के मुंह से शैतान बात कर रहा है और शैतान ये कह रहा है प्रभु तेरे साथ ऐसा कभी ना हो। जैसे ये कहा यीशु मसीह पीटर को देख के कहता गेट बिहाइंड मी सैटन। इन अदर वर्ड्स इस वाक्य को जब प्रभु यीशु मसीह ने कहा तब यीशु मसीह ने पीटर को सुरक्षित कर दिया, सेटन को कंडेम कर दिया। आई बिगेन टू लुक इनटू दिस स्टोरी बार का इसे क्या किया प्रभु यीशु मसीह ने, जैसे ही बोला गेट बिहाइंड मी सेटन, आप इमेजिन करिए मेरे सामने पीटर खड़ा है, यीशु मसीह खड़ा है और यीशु पीटर को देख के बोलता है गेट बिहाइंड मी सेटन, मीनिंग अब तक शैतान जो पतरस को कब्जा करे हुए था, जैसे यीशु मसीह ने बोला गेट बिहाइंड मी सेटन, अब शैतान को पतरस को छोड़ना है और यीशु के पीछे आ जाना है, मीनिंग यीशु अब पतरस और शैतान के बीच में है। पहले शैतान और पतरस एक साथ है और यीशु मसीह यहां पे है। अब जैसे यीशु मसीह ने कहा गेट बिहाइंड मी सैटन, तब क्या हुआ, शैतान को आज्ञा मानना है और पतरस को छोड़कर यीशु के पीछे आना है। इन अदर वर्ड्स यीशु मसीह पतरस और शैतान के बीच में आकर खड़ा हो गया। जब यीशु इस पोजीशन में आके खड़ा हो गया, मजाल है कि शैतान पतरस का कुछ बिगाड़ पाए क्योंकि प्रभु यीशु मसीह बीच में खड़ा हो गया। विद दैट रिब्यूक व्हाट डिड जीसस डू, जीसस सेपरेटेड पीटर from the Satan। मेरे प्यारों मैं आपसे कहना चाहता हूं ये पीटर के जीवन में हो गया था जब एक बार शैतान ने उसको ऐसा कब्जा कर दिया था, पीटर को समझ में नहीं आया, एंड एवरीथिंग दैट पीटर डिड वाज नॉट पीटर्स हार्ट, इट वाज डन बाय डेविल। पतरस के साथ ऐसा हुआ था बट पीटर इस उपकार को भूल गया था, और क्योंकि पीटर इस उपकार को भूल गया, हाउ जीसस डेल्ट विद मी व्हेन आई वाज यूज्ड बाय डेविल टू डू दिस वर्क। हनन्याह फास्ट फॉरवर्ड करके हनन्याह और सफीरा की स्टोरी में आओ एक्स चैप्टर 5 में। अब यहाँ पे हनन्याह को देखकर पीटर डायग्नोस करेक्ट करता और ये कहता ये कैसे है हनन्याह सफीरा कि शैतान ने तुम्हें पूरी रीति से पजेस कर लिया और तुम पवित्र आत्मा के खिलाफ झूठ बोल रहे। ही कैन डायग्नोस इट सेइंग कि ये तुम नहीं कर रहे, शैतान तुम में होकर ये काम को कर रहा है, लेकिन उसका लाइन ऑफ ट्रीटमेंट सही नहीं है। पीटर वॉज गिवन अथॉरिटी इन जॉन चैप्टर 21, जिसके पाप तू क्षमा करेगा उनको क्षमा मिल जाएंगी, जिनको क्षमा नहीं करेगा उनको क्षमा नहीं मिलेगी, लेकिन पीटर फॉरगॉट और वहां पे पीटर ने जजमेंट को रिलीज कर दिया। व्हाट हैपेंस एज अ रिजल्ट, ये दो प्रेशियस सोल मर गए। माय फ्रेंड आई वॉन्ट यू टू रियलाइज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट हियर, चाहिए था कि पीटर स्मरण करता, और जैसे यीशु ने पीटर के साथ किया वैसे पीटर हनन्याह सफीरा के साथ करता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। पीटर ने हनन्याह सफीरा को शैतान के साथ क्लब कर दिया, उनके पाप के साथ क्लब कर दिया, एंड वी सी द जजमेंट फॉलिंग अपॉन देम। माय फ्रेंड यहां पे हम एक चीज को देखते हैं, पीटर यदि चाहता तो जैसे यीशु मसीह ने कहा गेट बिहाइंड मी सैटन, ही कुड हैव रिब्यूक द वेज ऑफ सैटन, ही कुड हैव करेक्टेड देम, और परमेश्वर शायद एक नए इतिहास को वहां पे हम देख पाते थे। बट लेट मी टेल यू आई एम नॉट सेइंग यू नो दैट अपोस्टल वाज रॉन्ग, आई एम नॉट सेइंग यू नो आई एम नॉट टेकिंग एनी टैंजेंट, लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाह रहा कि वहां पे अगर डिफरेंटली काम किया जाता तो डिफरेंट रिजल्ट होता था। यदि कंपैशन इंट्रोड्यूस करते तो डिफरेंट रिजल्ट आता था, बिकॉज बाइबल सेज मर्सी रिजॉइसेथ ओवर जजमेंट। प्यारो जब मैं परमेश्वर के वचन में देखता हूं, ये जो एक व्यक्ति था जिसके $1 बिलियन माफ हो गए, इसको जब $20,000 वाला एक कर्जदार मिल गया जिसने उससे सिर्फ $20,000 लिया था, ये उसको क्षमा नहीं किया। क्यों? ही फॉरगॉट
उसका बड़ा अपराध माफ हो गया था। एग्जैक्टली जैसे पीटर भूल गया कि जब शैतान ने उसको यूज किया, यीशु ने कैसे डील किया। जीसस डिड नॉट स्पीक टू पीटर, ही स्पोक टू द डेविल एंड ही रिब्यूक्ड द डेविल। चाहिए था कि पतरस भी हनन्याह से बात करना छोड़ के शैतान को रिब्यूक करता, सफीरा से बात करना छोड़ के शैतान को रिब्यूक करता, लेकिन वो स्पिरिचुअल प्रॉब्लम को डायग्नोस किया लेकिन ट्रीटमेंट स्पिरिचुअल नहीं किया। I believe God can do greater things in our life. Mere pyaro, as a result, kya hota hai? We no longer find Peter heading the church of Jerusalem. He was replaced by James. खुदावन हमको मदद करे कि इस भेद की बात को हम समझ नहीं पाए। मेरे प्यारों, आपको एक बात बताना चाहता हूं, अनग्रेटफुल हार्ट आपसे एरर करवा देता है। जब आप अनग्रेटफुल होते हैं आपके जजमेंट्स में एरर होता है, लेकिन जब आप ग्रेटफुल होते हैं यू विल ऑलवेज वैल्यू ह्यूमन बीइंग मोर देन अदर थिंग्स। मेरे प्यारों, परमेश्वर के वचन में जब हम देखते हैं, इट्स एन इंपॉर्टेंट थिंग दैट ग्रेटफुल हार्ट हमें करेक्ट जजमेंट करने में मदद करता, ग्रेटफुल हार्ट हमें परमेश्वर के भेदों में रहने में मदद करता, ग्रेटफुल हार्ट हमें परमेश्वर ने हमारे जीवन पर क्या दिया है कि उसके स्मरण में जीवन जीने के लिए मदद करता। यू नो सो मेनी पीपल फॉरगेट द ग्रेट थिंग्स दैट आर डन फॉर देयर लाइफ, दे फॉरगेट ऑल द गुडनेस दैट वाज शोन टू देम, दे फॉरगेट ऑल दोस थिंग्स जो दूसरों ने उनके साथ भलाई के लिए की, चाहे वो परमेश्वर के साथ के रिश्ते में हो या एक दूसरे के साथ सामाजिक रिश्ते में हो, चाहे वो पारिवारिक रिश्ते में हो या वो या वो अपने ही लोगों के बीच में, चाहे कलीसियाई जीवन में हो। व्हेन वी फॉरगेट जो भलाई हमारे साथ हुई थी, इट मेक्स आवर हार्ट स्टोनी हार्ट, वो हमारे हृदय को हार्ड बना देता है और हम किसी पर भलाई नहीं कर पाते, हम दया नहीं दिखा पाते और हमारा जजमेंट बिगड़ जाता है। लेट मी टेल यू अ स्टोरी जो बाइबल में हमें देखने में मिलती है, फर्स्ट सैमुअल चैप्टर 25 में एन इंटरेस्टिंग इंसिडेंट हैपेंड इन किंग डेविड्स लाइफ। जब मैं इस स्टोरी को पढ़ता हूं, बाइबल ये बताती है कि सैमुअल प्रॉफिट मर गया, और जब सैमुअल मर गया तो दाऊद तब जंगलों में चला गया, अपने लोगों के साथ जंगलों में चला गया। थिंक विथ मी, जब वो जंगलों में चला गया, देयर केम अ टाइम इन डेविड्स लाइफ ही वॉज इन नेसेसिटी, ही वॉज इन नीड, और ऐसे समय में बाइबल कहती वहां एक बहुत धनी व्यक्ति था जिसका नाम नाबाल था। इसके पास 3,000 भेड़ थी, 1,000 बकरियां थी, बहुत सी धन संपत्तियां थी और यह बहुत धनी व्यक्ति था। जब इसे पता चला कि वो अपने शीप को शेयर कर रहा है, उनके ऊन को निकाल रहा है, कतर रहा है, तब ऐसे समय में दाऊद ने अपने जवानों को बुलाया और कुछ जवानों को नाबाल के पास एक संदेश लेकर भेजा और कहा, जाकर नाबाल को मेरा नमस्कार कहना और नाबाल से ये कहना कि जब तेरी भेड़े जंगल में थे, तेरे लोग, तेरे चरवाहे तेरी भेड़ों की रखवाली कर रहे थे, तब मेरे लोगों ने तेरी भेड़ को और तेरे लोगों को सुरक्षा प्रदान की। दिन और रात हम एक दीवाल किनाई, एक शहर पना किनाई उनके चारों ओर बने रहे और कोई विपत्ति उन पर आने नहीं दी। इसे अब तू अपने भेड़ों के ऊन कतर रहा है, एक फेस्टिवल मना रहा है और तेरा बहुतायत का टाइम चल रहा है। जो कुछ तू अपने बेटे दाऊद के लिए देना चाहता है, उसके लोगों के लिए देना चाहता है, निसंकोच उन बातों को इन जवानों को दे दे। ये संदेश लेके जवान नाबाल के पास पहुंचे। नाबाल अपने भेड़ों के ऊन कतर रहा था, हजारों भेड़ों की ऊन कतरे जा रहा था। He was delighting in his prosperity. जो आशीष उसके जीवन में थी उसमें वो चल रहा था। But guess what happens? जब नाबाल वहां पे, जब नाबाल के पास ये जवान आते हैं और दाऊद का संदेश उसे देते हैं, वो कहता, कौन है दाऊद? कौन है जस्सी का पुत्र? आजकल बहुत से लोग अपने मालिक को छोड़कर भाग रहे हैं। ऐसे लोगों के लिए मैं क्यों अपने अनाज में से दूं? मैं क्यों अपने दाखमधु में से दूं? मैं क्यों अपने भेड़ों में से उनको दूं? He said, I am not going to give anybody. और वो जवान नाबाल के पास से वापस दाऊद के पास आ गए। I began to wonder, क्या हुआ नाबाल को? Why is he not doing this? The answer is, नाबाल is an ungrateful man. नाबाल एक ऐसा व्यक्ति है who doesn't know how to appreciate what people do for him. नाबाल एक ऐसा व्यक्ति है जो लोगों के उपकारों को स्मरण नहीं रखता। नाबाल एक ऐसा व्यक्ति है जिसका धन्यवादी हृदय नहीं है। नाबाल एक ऐसा व्यक्ति है जो धन्यवाद करना नहीं जानता। एंड बिकॉज वो धन्यवाद करना नहीं जानता, हिज हार्ट इज हार्ड, उसका हृदय कठोर हो गया। यू बिगिन टू डिस्कवर इन द स्टोरी, जब दाऊद के जवान दाऊद के पास वापस आए उस खबर को लेकर नाबाल ने क्या किया, तब बाइबल लिखा है, बाइबल कहती है, दाऊद अति क्रोधित हुआ।
और क्रोधित होकर अपने जवानों के कहा, हर एक जन अपनी अपनी तलवारों को उठाओ। तब उसके पास 600 लोग थे, 600 में से 200 लोग रुक गए और 400 लोग उसके साथ जाने लगे। वे नाबाल के घराने में हर एक मेल को मार डालने के लक्ष्य को लेकर जाने लगे। दाऊद यह कहने लगा कि मैं कल सुबेरे तक नाबाल के घराने के हर एक मेल को खत्म कर दूंगा। और एक डिटर्मिनेशन के साथ डेविड अपने जगह से निकला। सोच के देखो, शायद घोड़ों पे सवार होकर डेविड अपने लोगों के साथ निकला, अपने शस्त्र को अपने हाथ में लेके निकला। एंगर हार्ट में है। लिसन टू मी, एंगर इज कॉजिंग हिम टू अवेंज हिमसेल्फ। इतना क्रोध से दाऊद भर गया है इस स्टोरी में कि दाऊद इस क्रोध में आने के कारण वो उसको मार डालना चाहता। सो दाऊद के लाइफ में एज अ लीडर हम एक चीज को देखते, ही डजंट नो हाउ टू डील विथ हिज एंगर एंड एज अ रिजल्ट ही इज अबाउट टू डू समथिंग जो वो बाद में रिग्रेट कर सकता है। बट थिंक विथ मी, नाबाल बीइंग अ लीडर, बीइंग अ प्रॉस्परस मैन, अपने जीवन में वो दाऊद और उसके लोगों पर दया नहीं दिखा रहा। व्हाई? बिकॉज ही इज अनग्रेटफुल। थिंक अबाउट द कंडीशंस ऑफ हार्ट ऑफ दिस मैन। बाइबल कहती है, जब ये खबर अबिगेल के घराने में पहुंची कि दाऊद अपने लोगों के साथ उनके घराने के विरुद्ध निकला है कि वो जाकर नाबाल के पुरुषों को, नाबाल को मार डाले, एक सर्वेंट को यह खबर जब पता चली, वो सर्वेंट अबिगेल के पास गया जो नाबाल की पत्नी थी, और अबिगेल के पास जाकर उसे यह सब कुछ बता दिया। उससे कहने लगा कि कैसे जब हम खेतों में थे, जब हम जंगलों में थे, जहां पर हम अपने मालिक के भेड़ बकरी की रखवाली कर रहे थे, तब इन्हीं लोगों ने हमें सुरक्षा प्रदान की और हमारे मालिक का कुछ भी खोया नहीं। वे हमारे साथ अच्छे बने रहे, लेकिन जब उनकी जरूरत है तो हमारा मालिक उनके लिए कठोर बना रहा और उनको उसने जेनरसली कुछ भी ऑफर नहीं किया। यह खबर सुनते ही अबिगेल फेल्ट सो बैड। बाइबल कहती है, अबिगेल ने झटपट तैयारी की, अपने घर से बहुत सारी ऑफरिंग्स ली, बहुत सारा भोजन पदार्थ लिया और सब कुछ लेके गधों के ऊपर लोड करके वे दाऊद को मिलने के लिए मार्ग में निकल पड़ी। पर उसने नाबाल से इन बातों की चर्चा नहीं की। बाइबल कहती है कि अबिगेल मिलने के लिए आ गई और रास्ते में दाऊद से मिलकर उसको धनवट किया और दाऊद से अबिगेल ने कुछ बातें की। दाऊद से जब बात अबिगेल करने लगी और मैं वचन में उस कॉन्वर्सेशन को सुनने लगा, दैट कॉन्वर्सेशन इज फुल ऑफ ग्रैटिट्यूड। वो कॉन्वर्सेशन अबिगेल अपने हार्ट से ग्रैटिट्यूड को एक्सप्रेस कर रही। वो कह रही है, नाबाल मेरा पति जो है वो मूर्ख है, उसका नाम भी मूर्ख है और उसका चरित्र भी मूर्ख है, उसकी बातों पर ध्यान मत दे। मैंने तेरे लिए ऑफरिंग लाई है, तेरे जवानों के लिए ऑफरिंग लाई है, इसे स्वीकार कर। तू अपने आप को अवेंज मत कर, क्योंकि परमेश्वर तुझे हमेशा के लिए इस्टैब्लिश करने जा रहा है। तू अपने कॉन्शियस पर इस ब्लड को मत आने दे, परमेश्वर तुझे अवेंज करेगा, परमेश्वर तुझे इस्टैब्लिश करेगा, परमेश्वर अपने प्रॉमिसेस को तेरे जीवन पर पूरा करेगा, तेरे अंदर कोई इनिक्विटी पाई नहीं गई है। और यद्यपि ऐसा पुरुष है जो तेरे जीवन का अभिलाषी है, वो शाऊल के बारे में बात कर रही है कि यद्यपि ऐसा पुरुष है जो तेरे जीवन का अभिलाषी है, God will protect and preserve and avenge you। और जब उसने ये बातें दाऊद से कही, बाइबल कहती है दाऊद से कहने के बाद आखिरी की बात उसने कही, जब परमेश्वर तुझे एस्टैब्लिश कर दे, अपनी दासी को स्मरण करना। यू नो समथिंग सो इंपॉर्टेंट, अ ग्रेटफुल हार्ट नोज हाउ टू ले लो। एक धन्यवादी हृदय को नम्र होना आता है, एक धन्यवादी हृदय घमंड से नहीं भूलता, एक धन्यवादी हृदय नम्र होना जानता है, झुकना जानता है। नाबाल को झुकना नहीं आता था क्योंकि वो धन्यवादी नहीं था, वो कठोर था, लेकिन ये उसकी पत्नी अबिगेल को झुकना आता है और उसने उस पोश्चर को अपनाया दाऊद के सामने। एंड बाइबल सेज अबिगेल की बातों का प्रभाव दाऊद के हृदय पर हो गया। डेविड रिपेंटेड ऑफ व्हाट ही थॉट ही वुड बी डूइंग। और दाऊद ने यह कहा कि अच्छा हुआ तू मुझसे मिली, नहीं तो निश्चय कल सुबह सूरज उगने से पहले तेरे घर के हर एक मेल पुरुष खत्म हो जाते थे। तब उसने क्या किया, उस ऑफरिंग को स्वीकार किया और चले गया। When I begin to read this story, मैं सोचने लगा उसके घराने पे आने वाले संकट से ये महिला ने अपने घर को कैसे बचाया। Answer is by being grateful।
धन्यवादी होने के द्वारा, नम्र होने के द्वारा। मेरे प्यारों, ऐसे आपके जीवन पर संकट आ सकते हैं जो एक हॉटी हृदय के कारण आते हैं, लेकिन वो संकट टलते हैं एक धन्यवादी हृदय के कारण। मैं आपसे कहना चाहता हूं, आपके एम्प्लॉयमेंट में यदि ऐसी कोई परिस्थिति हो रही है जहां आपके लोग आपके विरुद्ध आ रहे हैं, जहां आपके ऑफिसर्स आपके विरुद्ध काम कर रहे हैं, जहां आपके जीवन के लिए एक होस्टाइल एनवायरमेंट हो रहा, अप्लाई ग्रैटिट्यूड, अप्लाई ऑनर, सी व्हाट गॉड विल डू देयर। अपने जीवन के लिए इन बातों को निवेश करिए, अपने जीवन में इन बातों को लेकर आगे बढ़िए। मेरे प्यारों, हम कई बार बहुत सी बातों में अपनी सिक्योरिटी को सोचते हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं, सिक्योरिटी हमारे हाथ में हमेशा नहीं होती है, परंतु जब हम परमेश्वर के स्वभाव में जीवन जीते हैं वो हमारे जीवन के लिए सिक्योरिटी बन जाती है। मैं क्या बताना चाह रहा आपको ये दोनों स्टोरी से, मैं क्या बताना चाह रहा आपको, पहली स्टोरी जो मैथ्यू 18 में मैंने आपको बताई, जो 21 वचन से आगे, कि कैसे एक व्यक्ति भूल गया उसके ऊपर कितनी क्षमा की गई थी और वो दूसरे को क्षमा नहीं कर पाया। यहां पे हम देखते हैं नाबाल भूल गया कि कैसी भलाई उसके जीवन पर की गई थी और वो वक्त आने पर उनको रेसिप्रोकेट नहीं कर पाया। माय फ्रेंड, लेट मी टेल यू, पीपल बिकम सेल्फिश। उनकी नजरें सिर्फ मुझे और मेरे लिए क्या है उसी पर लगी रहती है, पर परमेश्वर चाहता है कलीसिया ऐसी ना हो। चर्च शुड बी स्ट्रॉन्गर, मेड इन द कैरेक्टर ऑफ जीसस क्राइस्ट। परमेश्वर आज हमें आमंत्रित कर रहा है एक ऐसे कैरेक्टर में, एक ऐसे नेचर में जो धन्यवादी हृदय का नेचर हो। क्यों? क्योंकि जो कलीसिया धन्यवादी बनी रहेंगी वो क्षमा करने वाली कलीसिया बनेगी, जो कलीसिया धन्यवादी रहेंगी वो नम्र कलीसिया बनेगी। इस दोनों स्टोरीज में हम एक चीज को देखते हैं, एक धन्यवादी हृदय ने उसको नम्र बनाया अबिगेल को, और हम यहां पे देखते हैं कि धन्यवादी न होना ने इस व्यक्ति को ऐसा घमंडी बना दिया कि उसने अपने नीचे वाले लोग, जिसने उससे सिर्फ $20,000 लिए थे, उसको क्षमा नहीं किया, उसको अनफॉरगिविंग बना दिया। सुनिए, मैं क्या कहना चाह रहा, जब धन्यवादी हृदय नहीं होता तो आप क्षमा नहीं कर पाएंगे और आप दया नहीं कर पाएंगे। आई एम टेलिंग यू दिस, परमेश्वर के वचन में यदि क्षमा करने वाले बनना है, यदि दया करने वाले बनना है, आपको धन्यवादी होना जरूरी है, उन उपकारों को स्मरण करने वाले व्यक्ति बनना है जो परमेश्वर के उपकारों को स्मरण करे। ये सोच के देखो, दाऊद के पास अवसर आए थे शाऊल को नाश करने के लिए, लेकिन वो डरता था अभिषेक के ऊपर हाथ डालने के लिए। व्हाई? बिकॉज़ ही वाज अ मैन ऑफ ग्रेटफुल हार्ट, असंख्य उपकारों को स्मरण करने वाला व्यक्ति था, परमेश्वर की दया को स्मरण करने वाला व्यक्ति था। When was the last time you remembered the good things that somebody showed you? और उसके कारण आपने उसके साथ भलाई की। कब था वो समय जब आपने किसी और के द्वारा किए हुए भलाई को, उपकारों को स्मरण किया और राइट अपॉर्चुनिटी पे आप अपने जीवन में आगे बढ़कर उनके जीवन के लिए कुछ करने पाए? You know, yesterday I had a great conversation with one of our church member, Angelina. और जब हम बात कर रहे थे, मैं और मेरी वाइफ, she was talking about one of her relative, और वो 20 साल पुरानी बातों को निकाल कर उसके आंखों में आंसू थे और कहने लगी, उन दिनों में जब हमारे दिन खराब थे, उन दिनों में जब हम कठिन दौर से होकर गुजर रहे थे, उन दिनों में जब हम परेशानी से होकर गुजर रहे थे, how this individual helped us. How she went extra mile to help us. और अब जब हम उसके लिए कुछ कर सकते हैं तो we don't want to count cost, we want to do much more than what we can afford. मैं सही में सोचने लगा, जब लोग भलाइयों को स्मरण करते हैं they become generous. मेरे प्यारों, मैं आपसे कहना चाहता हूं, remember the good things that has been done to you. जो भलाई के काम आपके साथ हुए उसको स्मरण करो। हमारे परमेश्वर का यही स्वभाव है, He remembers good things that you have done. सोचिए, बाइबल में लिखा है उन धाइयों ने इसराइल में फैरो की आज्ञा को नहीं माना और इसराइल में बच्चों को जीवित छोड़ दिया। As a result, वो मिस्र में रहते समय ऐसा कर दिया। As a result, क्या हुआ? परमेश्वर ने स्मरण किया उन धाइयों ने क्या किया और उनके घर बसा दिए। माय फ्रेंड, गॉड विल नॉट फॉरगेट एवरीथिंग दैट यू डू फॉर द किंगडम ऑफ गॉड। आज आपसे एक बात को कहना चाहता हूं, जब परमेश्वर की भलाइयों को और उसके उपकारों को स्मरण करो, बी पीपल हु आर एवर थैंक्सगिविंग। इसलिए तो परमेश्वर का वचन पहला तिमोथी इसके दूसरे अध्याय के पहले दूसरे वचन में कहता, सबसे पहले विनती और निवेदन परमेश्वर के साथ धन्यवाद के साथ उपस्थित करते रहो। ही सेज अबाउट बी ग्रेटफुल फॉर ऑल पीपल। परमेश्वर का वचन कहता है सब लोगों के लिए धन्यवादी बने रहो। थिंक अबाउट इट, हाउ कैन आई बी ग्रेटफुल फॉर ऑल पीपल? हाउ कैन आई बी ग्रेटफुल फॉर ऑल पीपल? अगर
सबके लिए ग्रेटफुल होना इसका मतलब सबने मेरे साथ भलाई करना है, बट नो, द बाइबल इज नॉट सेइंग सब तेरे साथ भलाई करेंगे, कुछ लोग हमारे साथ भलाई नहीं करते, बट बाइबल इज एक्सपेक्टिंग अस टू बी ग्रेटफुल फॉर ऑल पीपल। इन अदर वर्ड्स, एक बॉर्न अगेन चाइल्ड से परमेश्वर का एक्सपेक्टेशन क्या है, वी बी ग्रेटफुल फॉर ऑल पीपल। हर लोगों के लिए भले बने रहना, हर लोगों के लिए धन्यवादी बने रहना, चाहे कठिन लोग हमारे जीवन में आए, चाहे कठोर लोग हमारे साथ व्यवहार करें, चाहे लोग हमारा इंसल्ट करें, बट वी हैव टू बी ग्रेटफुल टुवर्ड्स गॉड। ये एक एटीट्यूड परमेश्वर ने हमें दिया है, ये हमारे लिए प्रोटेक्शन है। जब हम धन्यवाद बने रहते, धन्यवादी बने रहते, हमारा हार्ट कोमल रहता, हम फॉरगिविंग बने रहते, हम ठोकर नहीं खाते, हमारा आत्मिक जीवन स्ट्रांग चलता है और हम परमेश्वर की महिमा में बढ़ते चले जाते हैं। सो माई फ्रेंड, जो व्यक्ति धन्यवाद से भरा रहेगा ना, वो इंसल्ट को हमेशा ओवरलुक करेगा। जो व्यक्ति धन्यवाद से भरा रहेगा ना, वो दूसरों के ऐसे शब्द जो चुभाने वाले शब्द होते हैं उनको अपने हार्ट में स्टोर नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उसका हार्ट धन्यवाद से भरा हुआ है। आज अपने हार्ट का इन्वेंट्री लेके देखो, इस हार्ट में क्या छिपा है। समटाइम्स आई कम अक्रॉस पीपल, 20 साल पहले किसी ने क्या बोला था वो अब तक स्टोर है और अब तक आंखों में आंसू लाता है, अब तक रिश्तों में दरार बनकर खड़ा है। Why? Because they are not grateful. और क्योंकि उस रिश्ते में they are not grateful, they do not celebrate that relationship. मेरे प्यारो, दाऊद को नाबाल सेलिब्रेट नहीं कर पाया, यू नो why? Because he was ungrateful. As a result, क्या हुआ मालूम? बाइबल कहती है अबिगेल जब वापस लौट आई, दाऊद को पैसिफाई करके जब अबिगेल वापस लौट आई तो उसने नाबाल से ये बात कही और नाबाल को ये बात बताया नेक्स्ट डे मॉर्निंग कि नाबाल ऐसा ऐसा हुआ। एंड द बाइबल सेज नाबाल का हार्ट स्टोन हो गया। 10 दिन के भीतर गॉड स्ट्रक हिम एंड ही डाइड। क्या होता है अनग्रेटफुल स्पिरिट का एंड? Ungrateful spirit heart ko itna hard kar deta that literally one day it produces death. Mere pyaro, aapko kehna chahta hu, ungrateful spirit aapke jeevan mein bhalai ko nahi layega, grateful spirit aapke jeevan mein bhalai ko lekar aayega. Aaj jab is parmeshwar ke vachan ko seekh rahe ho, think with me through all that we have been covering. जो हम परमेश्वर के वचन से देखते आ रहे, यूसुफ के जीवन से देखते आ रहे, इश्माएल के जीवन से देखते आ रहे, हाजिरा के जीवन से देखते आ रहे, दाऊद के जीवन से देखते आ रहे, पीटर के जीवन से देखते आ रहे, परमेश्वर के वचन से देखते आ रहे, ये अनफॉरगिविंग सर्वेंट के जीवन से देखते आ रहे कि कैसे उसका इतना बड़ा कर्जा होने के बाद भी वो दूसरे को माफ नहीं कर पाया। मुझे वो वचन स्मरण आता है जहां प्रभु यीशु मसीह ने अपनी प्रार्थना में ये सिखाया। जब चेले वो प्रार्थना सीखे, उसने कहा जैसे तूने हमारे अपराधों को क्षमा किया वैसे हम भी एक दूसरे के अपराधों को क्षमा करें। Think about it. The standard of forgiveness is not how good or how bad that person is or how deserving that person is. The standard of forgiveness is about how good my God has been to me. मेरा परमेश्वर मेरे लिए भला है, इस कारण मैं आपके लिए भला हूं। यदि इस प्रिंसिपल को पति पत्नी के रिश्ते में डाल दिया जाए, where a husband decide, because God, I'm grateful to you, I'm going to be grateful for my wife, I'm going to be grateful for my children, I'm going to be grateful for my employment, I'm going to be grateful for my business, मैं अपने जीवन के लिए प्रभु धन्यवादी बना रहूंगा। And as you posture your heart as a husband to this, यदि एक वाइफ अपने हृदय का समर्पण ऐसे करे, हे परमेश्वर क्योंकि तू मेरे लिए भला है, इस कारण परमेश्वर मैं धन्यवाद से भरी हूं, मैं अपने पति के लिए धन्यवाद देती, अपने घराने के लिए धन्यवाद देती, अपने बच्चों के लिए धन्यवाद देती, अपने रिश्तेदारों के लिए धन्यवाद देती, अपने सास के लिए धन्यवाद देती, अपने कलीसिया के लिए धन्यवाद देती, अपने कार्यों के लिए धन्यवाद देती, अपने एम्प्लॉयमेंट के लिए धन्यवाद देती, यू नो आवर डेज विल बी डिफरेंट, हमारा जीवन अलग होगा यदि हम केवल धन्यवादी व्यक्ति बनकर जीने सीख जाए तो। यू नो, लेट मी टेल यू वन थिंग, इफ यू लिव अ लाइफ फुल ऑफ ग्रैटिट्यूड यू विल नॉट रिग्रेट, आप रिग्रेट नहीं करोगे। Why? Because आप ग्रैटिट्यूड में इतने ओवरफ्लो होंगे कि परमेश्वर का भलाई आपके जीवन में ड्रिपिंग होगा, वो गुडनेस में जीवन जिएगा, वो भलाई में जीवन को जिएगा। यू नो, देयर आर टू काइंड्स ऑफ पीपल, एक हमेशा कंप्लेन करता है, नैगिंग करता है, दूसरा हमेशा धन्यवादी बना रहता है। आप कौन से व्यक्ति से मित्रता करना पसंद करोगे? विच फ्रेंड वुड यू लाइक टू बी योर फ्रेंड? मेरा पर्सनल चॉइस है, उस व्यक्ति की संगति मुझे सोती है जो धन्यवादी बना रहता है। माय फ्रेंड, मेरी प्रार्थना है इस दौर में जब हर जगह लोग कुड़कुड़ाने वाले बन रहे, जब हर जगह लोग परेशान परेशान जीवन से गुजर रहे, एंड एवरीबॉडी हैज रीजन टू कंप्लेन,
Can we become a church who emerge in midst of this with a heart of gratitude? मेरी दुआ है प्रभु इस पैंडमिक के बीच में मैं पर हूँ राइज एज अ चर्च फुल ऑफ थैंक्सगिविंग अन टू यू प्रभु इस फाइनेंशियल क्राइसिस के बीच में मे दिस चर्च अराइज एज अ चर्च थैंक्सगिविंग अन टू यू ओ प्रभु जी इस बीमारी के बीच में इस संकट के बीच में इस पैंडमिक के बीच में इस परसिक्यूशन के बीच में इस संकट के दौर में लेट द चर्च अराइज विद एन एटीट्यूड ऑफ ग्रैटिट्यूड How will our life be यदि हम धन्यवादी बने रहेंगे My friend, कहने के लिए बहुत कुछ कहा जा सकता है पर आज आपको मैं यहीं पे कहना चाहता हूँ अपने हार्ट का इन्वेंटरी लो आप नाबाल के जैसे हो या उसकी पत्नी के जैसे हो क्या अबीगैल के जैसे हो Bring before the Lord your heart and say, God, I don't want to be like नाबाल जिसके साथ फॉली बनी रहती है और वो एक दिन आकस्मिक मर जाता है I want to be like Abigail, जिसके जीवन में because she is grateful, यद्यपि उसका husband मर गया, सब कुछ खराब हो गया, because she was grateful, God moved her position from being a wife of a foolish person to being the wife of King David. पर एक आखिरी की भेद बताकर ये वचन को बंद करूंगा एक grateful व्यक्ति अपने जीवन के destiny को change कर देता है एक धन्यवादी व्यक्ति हालात के कारण एक विपरीत परिस्थिति में भी क्यों ना हो लेकिन यदि वो धन्यवादी पोस्चर में बना रहेगा परमेश्वर उसको वहां से उठाएगा और कहीं और निकालेगा डू यू नो Abigail वॉज रिमूव्ड फ्रॉम वेयर शी वॉज एंड वॉज प्लेस्ड इन द किंग्स लाइफ वो जहां थी एक मूर्ख व्यक्ति के जीवन से हटाकर Abigail को परमेश्वर ने कहां ज्वाइन कर दिया डेविड के साथ ज्वाइन कर दिया माय फ्रेंड देयर इज अ न्यू फ्यूचर वेटिंग फॉर यू हो सकता है तेरे पास जो कुछ है सब कुछ खो दिया है आई डोंट नो हु आई एम टॉकिंग टू हो सकता है रिलेशनशिप्स बर्बाद हो गए फाइनेंसेस बर्बाद हो गए और सब कुछ खत्म हो गया बट अगर इसमें भी धन्यवादी बना रहेगा तो परमेश्वर फिर एक बार एक नई शुरुआत देगा और धन्यवादी हृदय विल अट्रैक्ट एवरीथिंग एंड गॉड विल गिव यू अ न्यू ब्लेस्ड फ्यूचर मेरे प्यारों परमेश्वर सब कुछ करने में सामर्थ्य है आज सुबह अपना समर्पण प्रभु को कहो और धन्यवाद जैसे Abigail के दिन को बदल दिया धन्यवादी हृदय आपके दिनों को बदल देगा आइए लेट्स प्रे फादर आई थैंक यू फॉर दिस मोमेंट प्रभु मैं नहीं जानता किससे कौन सी स्टोरी से आपने बात की एवरीवेयर आई शॉट द एरोस टुडे लॉर्ड परमेश्वर के वचन से जो जो मुझे स्मरण आया मैंने तेरे लोगों पर प्रकट किया फादर आई प्रे जिसको जिस भी चीज से तूने टच किया है वो उनके जीवन में कार्य करने पाए और उनका जीवन पहले जैसा कभी ना रहने पाए जैसे Abigail के दिन बदल गए लॉर्ड उसका फ्यूचर बदल गया लॉर्ड वो उस घराने में शामिल हो गई प्रभु जिसकी राजगद्दी को तूने स्थिर कर दिया लॉर्ड आई प्रे इन द नेम ऑफ जीसस दैट ओ गॉड यू विल चेंज आवर डेज बिकॉज वी आर ग्रेटफुल पीपल लॉर्ड Destiny of our life will be different. क्योंकि हम धन्यवादी लोग हैं प्रभु हमारा भविष्य कुछ और होगा ओ प्रभु जी वो एक विधवा की जिंदगी नहीं परंतु एक खूबसूरत क्वीन का लाइफ जीने लगी Why? Because she was grateful. प्रभु मेरी प्रार्थना है grateful attitude तेरे लोगों के दिन बदल दे उन पर फेवर आने पाए उनके लीडर्स का फेवर आने पाए उनके एम्प्लॉयर्स का फेवर आने पाए उनके पड़ोसियों का फेवर आने पाए परमेश्वर आई प्रे लेट देयर बी फाइनेंशियल प्रॉस्पेरिटी लॉर्ड आई प्रे इन जीसस नेम लेट देयर बी हेल्थ लेट देयर बी जॉय लेट देयर बी पीस ओ फादर यीशु के नाम में परमेश्वर धन्यवादी हृदय उन्हें फॉरगिविंग बनाए रखे प्रभु धन्यवादी हृदय उन्हें फुल ऑफ ग्रेटिट्यूड में ऐसा भरे कि वो जनरस बने रहे प्रभु और प्रार्थना करता हूं जैसे दाऊद पर परमेश्वर अभिगे ने दया दिखाई और उसको अपने प्रॉस्पेरिटी के दिनों में उसको ब्लेस किया आई प्रे दैट आवर पीपल विल बी पीपल हु नो हाउ टू ब्लेस अदर मिनिस्टर्स हम लोग ऐसे लोग होंगे जो तेरे सेवकों को ब्लेस करना जानते हैं जो तेरे लोगों को ब्लेस करना जानते हैं जो तेरे लोगों की आवश्यकता में उनके साथ खड़े रहना जानते हैं बिकॉज वी हैव अ ग्रेटफुल हार्ट फादर आई प्रे लेट अ परूम चर्च हैव दिस हार्ट दैट Abigail हैड आई प्रे फादर Change something in our heart. सिर्फ अपने ही स्वार्थ की नहीं दूसरे की हित की चिंता करने वाले हमें बना दे फादर सो दैट दिस चर्च विल ग्रो इनटू द पोटेंशियल दैट यू हैव तेरे आमद के दिन प्रभु
जब इस कलीसिया को तू देखे तेरा हृदय आनंद से झूम उठे. लॉर्ड आई प्रे इन द नेम ऑफ जीसस मे द चर्च बी रिफ्रेश्ड बाय दिस वर्ड और इस वचन के द्वारा जो हार्वेस्ट तू चाहता है वो निकल आए. मे गॉड ब्लेस यू. थैंक यू फादर. थैंक यू जीसस. थैंक यू लॉर्ड. मेरे प्यारो इस सीरीज को जरूर से देखते रहिए. बार बार इन मैसेजेस को सुनिए. दैट गॉड विल कंटिन्यू टू डिग डीपर इन योर हार्ट और परमेश्वर का वचन आपके व्यक्तिगत जीवन के चाल चलन को अपने ब्लूप्रिंट में शेप करता जाए. मे गॉड ब्लेस यू. हम आशा करते हैं कि आज के वचन के द्वारा आपने आशीष को पाया है. अगर आपके पास कोई प्रेयर रिक्वेस्ट है, टेस्टिमनीज है या आप किसी विषय पे काउंसलिंग चाहते हैं तो हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपकी स्क्रीन पर है. If you would like to be a financial partner or sow a seed, then our account details are on your screen. हमें खुशी हो रही है आपको ये बता के कि आप हमारे संदेशों को और गीतों को शुभ संदेश पर भी देख सकते हैं on Thursday and Saturday from 1 p.m. to 1:30 p.m. Till next time, stay blessed and stay safe. Bye!